सोम मशीन में कपड़े लगा दिए थे। सुनाई नहीं दे रहा, कपड़े लगा दिए थे। तुझे मेरी आवाज नहीं सुनाई दे रही थी? मैंने तुझे 2 बार आवाज लगाई। क्या है? नहीं, तुझे मेरी आवाज नहीं सुनाई दी? मैंने 2 बार अभी तुझे आवाज लगाई, तुझे आवाज नहीं सुनाई दी? बोलो ना। नहीं, आवाज सुनाई नहीं दी तुझे? नहीं जी, सच में नहीं सुनाई दिया? अरे बोलो ना, काम है। नहीं, तू फोन में इतना मगन है कि मैं आवाज लगा रही हूँ, तुझे आवाज नहीं सुनाई दी? तुझे मैसेज चेक है? कॉलेज का मैसेज चेक कर रहा था। कॉलेज का मैसेज चेक कर रहा था? अभी मैंने देखा तू रील चला रहा था, आवाज किचन तक आ रही थी तेरी। मैंने कितनी बार आवाज लगाई? कॉलेज का मैसेज चेक कर रहा था। हट जाओ। मैं कितनी बार आवाज लगाई? करता क्या है पूरे दिन? मुझे बता दे बस, क्या करता है ऐसे? काम करो, जाओ। नहीं, क्या करता है तू ऐसा? ये तमीज कौन सी होती है बात करने की? काम करो। क्या करता हूँ? पूरे दिन पढ़ता हूँ। क्या करता है पूरे दिन? मुझे बता दे। कुछ नहीं करता, पढ़ता हूँ अपना। बढ़िया। तमीज कौन सी है बात करने की? यही सिखाया है हमने तुम्हें? प्यार से कर रहा था। प्यार से कर रहे थे तुम? प्यार से कर रहे थे तुम अभी बात? हाथ मत चलाओ, खामा खामा दिमाग मत खराब करो, जाओ। दिमाग क्या कर लेगा तू? क्या कर लेगा? जाओ काम करो। नहीं, क्या कर लेगा? अरे जाओ ना यार। क्या कर लेगा? एक गिलास पानी मांगती तो पानी नहीं देता है मुझे। ये रखा गिलास, पानी डाल के पी लो। मेरे को भी दे देना एक गिलास। बात कर दूंगी तेरे में, बकवास करेगा, हंसता रहता है बिना फालतू में। एक गिलास तमीज नाम की चीज नहीं है। एक गिलास मेरे को भी दे देना। बहुत तमीज है मेरे अंदर। जाओ। तुझे सोचता हूँ हमेशा मुंह से। जाओ ना यार, काम कर जाओ। एक आवाज में सुन लिया कर, गुस्सा मत दिलाया कर। अच्छा फिर? मैं किसी दिन है ना तेरा इतना मारूंगा, तेरा बोझ उतार दूंगी एक बार में फोन का। यार का नेम चले, चलवा दो तेरे को यार का नेम। कहाँ पे दिखता है ये सब कुछ? हाथ मत चलो। नहीं नहीं, ये पढ़ाई लिखाई कर रहे हो तुम? यार का नेम चले? यस बेबी यस। यार का नेम चले बेबी, गैल में मैम चले, नोट जितना लाख है। जाओ काम करो, जाओ। बात मत कर देना अब मेरे से तुम। जाओ मैसेज चेक करने दो, मतलब व्हाट्सएप पे। कॉलेज वालों क्या है? कॉलेज वालों, मैसेज चेक करना। कॉलेज वालों कॉलेज वालों का कॉलेज। जा लगा गया कपड़े उसके अंदर। जा लगा रहा हूँ। मैंने बोला कपड़े लगा अभी।